अस्सलाम वालेकुम ऑल गाइस व्यूअर्स एंड व्यूअर्स एवरीबॉडी। ईद का चौथा दिन मुबारक हो आपको। एंजॉय करें, मौजूद हूँ मैं अपने सेटअप पे सजाद पे और लोग एंजॉय करें। आज ईद का चौथा दिन है, फिर भी लोगों का जूम क्राउड और माशाल्लाह बहुत रश है। रेस्टोरेंट में एंजॉय कर रहे हैं लोग। रेस्टोरेंट भी हमारा बहुत स्पेशल है और खाने भी हमारे पास बहुत अच्छे हैं। आप भी आए, एंजॉय करें, खुश रहें, हैप्पी रहें और साथ रहिएगा। मेरे अभी दिन की शुरुआत हुई है और ईद मुबारक के सामने अगेन मैं आ गया हूँ। मैंने सोचा आपको ईद का चौथा दिन मुबारक और बहुत सारी शुरुआत हमारी और आपकी एक साथ रहे। अल्लाह करें, आमीन सुमा आमीन, और ज़िंदगी का लम्हा एंजॉय करें। थैंक यू सो मच। और हवा चल रही है सक्खर में, इट सीम्स टू बी रेनिंग, तो शायद बारिश हो, एक्सपेक्टेड है बारिश। Thank you so much for waiting at Sajjad Restaurant. Attention please again for the token number. Token number 211, 214, 215. Please proceed to the main reception counter. Token number 211, 214, 215 main reception counter पे आ जाइए, आपकी टेबल हो चुकी है। Thank you so much for waiting. Kindly main reception पे तशरीफ लाइए, आपकी टेबल हो चुकी है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? क्या नाम है? आयशा। ईद मुबारक। इनका क्या नाम है? इनका क्या नाम है? गुड़िया। सो स्वीट। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग एट सज्जाद। लव यू बेटा। ईद मुबारक। एंजॉय कर रहे हैं? इट्स बेस्ट रेस्टोरेंट। डू यू लाइक इट? यू श्योर? आयशा नाम है, कलसूम है, आमना। माशाल्लाह, वेरी ब्यूटीफुल सर। थैंक यू सो मच। ईद मुबारक टू यू। अल्लाह ब्लेस you. I'm so much happy and the manager operation here. Very much happy to see you. You just came now? You sure? We're gonna give you the nice ice cream on behalf of myself. Okay? Okay? Thank you so much. बहुत शुक्रिया। आई है हमारी गुड़िया बच्चे। Thank you पुत्र। Love you. बनाते हैं। ये हैं जनाब मोहम्मद यान। ईद पे आए हुए एंजॉयमेंट कर रहे हैं सजाद सेक्टर में। How are you sir? Raise up your cap. Nice boy, cute and handsome boy. कैसा लगा यहाँ पे? सजाद अच्छा लगा है आपको? मेरे से मुलाकात होगी, कैसा लगा आपको? हाउ डू यू थिंक? डू यू लाइक मी? आर यू श्योर? डू यू एंजॉयड इट? रियली? आर यू फर्स्ट टाइम और यू विजिट बिफोर? सेकंड टाइम। लव यू सो मच बेटा। ईद सेलिब्रेशन मोहम्मद अयान एंड ऑलवेज वेलकम। ओके, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम बेटा। गुड नेम? राफे। कैसा रहा आपका सजाद पे आना? ईद की सेलिब्रेशन कैसी थी? एंजॉय किया? खाना वगैरह भी बहुत अच्छा। आपने इंतजार किया? 10 मिनट्स में आ गया। थैंक यू सो मच। ऑलवेज हियर फॉर यू माय शहजाद खान। बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर। मोहम्मद राफे राइट? आई अप्रिशिएट बेटा। लव यू। एंड हाउ ओल्ड आर यू? माशाल्लाह, स्टडी इज फाइन? श्योर? चलें, ऑल द वेरी बेस्ट विशेस फॉर यू। थैंक यू। मोहम्मद राफे आए थे यहाँ पे हमारे पास ईद सेलिब्रेशन पे। ईद इन्होंने एंजॉय किया। थैंक यू सो मच एंड लव यू एंड सी यू अगेन। ओके ना, थैंक यू। मौसम कैसा है जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह। बाल उड़ रहे हैं वैसे आपके ना? बहुत बाल उड़ रहे हैं, बहुत प्यारे बाल है ना, इसलिए उड़ रहे हैं सर। प्यारे बाल हैं। देखो फरहान क्वाइट, दिस बॉय इज क्वाइट आल्सो एंजॉयिंग इट। अभी चलें जी, मौसम एंजॉय कर रहे हैं बच्चे भी और हम सब भी। बहुत अच्छा सा मौसम, सक्खर का खूबसूरत मौसम with amazing, yes, okay, so enjoy the Eid, the चौथा दिन। ईद फोर्थ दिन, चौथा नहीं मुबारक सभी। चौथा दिन मुबारक जी। बड़ी बड़ी ईद मुबारक क्या दिन? ईद मुबारक सभी के। हाँ जी, मां जी तरफों ईद मुबारक। हाँ के मुझे तरफा ईद मुबारक। आमीन। सखरा मां जी तरफों ईद मुबारक साईं सबको, और खास करे सखर वालों की ईद मुबारक। सखर वालों की। गाइस, मैं हूँ मिस्टर सफीला राजपूत है। हमारे बच्चे आए यहाँ पे। कैसा रहा है डिनर वगैरह खाना ईद पे? आउट क्लास रेस्टोरेंट आपको अच्छा लगता है? आउटस्टैंडिंग रेस्टोरेंट हमारा अच्छा है, VIP है, आपको मज़ा आया? थैंक यू सो मच फॉर कमिंग एंड नाइस हैंडसम बॉय लाइक द कैप यू आर वेयरिंग इट। अभी sure? No. This is nice to shoot you. Thank you. Actually, he is my friend. तो आते रहते हैं यहाँ पे, तो मैंने सोचा ईद का मौका था, वीडियो बनाता हूँ इनके साथ। ऑलवेज लव यू गाइस। थैंक यू सो मच। आते रहिएगा। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है बच्चों? बारिश एंजॉय कर रहे हैं यार? सक्खर में दूसरी बारिश है ना इस सीज़न की, और ईद का चौथा दिन। मज़ा आया फिर? हाँ
बारिश बरसात आज से स्टार्ट है पूरे हफ्ते के लिए। ओह माय गॉड, एवरीबॉडी हैज़ टू सेव। अल्लाह सबको सेफ रखे, रहमत की बारिश हो। बारिश तो नाम ही रहमत का है। बस खैरियत हो और सब एंजॉय करें, खुश रहें, हैप्पी रहें, ब्लेस्ड। ये बच्चे मेरे खड़े हुए हैं, अभी स्टाफ क्लोजिंग कर रहे हैं। बहुत अच्छा सा काम था, ईद का चौथा दिन और इन्होंने काम भी बहुत मेहनत से किया माशाल्लाह। ऑल द वेरी बेस्ट गाइस, लव यू। यू वेलकम, यू वेलकम। थैंक यू बटू, इलेक्ट्रिशियन इज गुड बॉय। थैंक यू सर। बारबेक्यू वाले साहब ओके हैं सब, थैंक यू। ये बारिश हो रही है जनाब सक्खर में, आप देख सकते हैं प्यारा सा मौसम और बारिश। ये अब देखिए ये जो बच्चे आए हुए छोटे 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 छोटे, क्या नाम है आपका? हाँ? मरियम। और इसका एंजॉय कर रहे हैं माशाल्लाह। ये देखिए कितनी क्यूटी क्यूटी बेबी है, क्यूटी बेबी। बारिश में आप देख सकते हैं सब लोग एंजॉय कर रहे हैं। स्पेशल आइसक्रीम बेस्ड शेक। अल्ताफ क्या हाल है? बारबेक्यू सही चल रहा है? जी जी सर। सर्दी भी है, बारिश भी है, एंजॉय कर रहे हो? सब एंजॉय कर रहे हैं। इतना मौसम बारिश है ना, मजो आयो सही डाटो सही है। लव यू बेटा, लव यू बेटा। ईद एंजॉय करें बस, सही है। उस्ताद किधर है? बारिश एंजॉय कर रहे हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बारिश नहीं, शहरोज को नहीं तंग करो, बारिश एंजॉय करने दो बच्चों। अल्लाह अकबर, अल्लाह। अभी हमारी क्लोजिंग हो रही है सर जवाद साहब, और आज तो बहुत थक गए होंगे सब, काम भी टाइट था, वीआईपी काम था और मैं था तो फिर मेन रिसेप्शन पे वहाँ पे तो फिर हज़ारों के लोगों के साथ के लोगों को टॉप वेटिंग। और ये हैं जनाब मिस्टर गुलाम साहब, कैसा रहा है काम? जबरदस्त। हाँ कल से भी ज़्यादा था, कल भी मज़ा था, आया, आज भी था, रश बहुत बहुत। चले, थैंक यू सो मच बेटा, ऑल द बेस्ट। अल्लाह और हिम्मत दे, टीम ने बहुत अच्छा काम किया है, थैंक यू। और बाबल साहब भी आ गए, बाबल सीनियर बंदा शेला का सर, ये शेला का सही सीनियर बना रहा माशाल्लाह, मिस्टर बाबल राइट, बाबल दायो बायो बायो, वाह भाई वाह बायो, थैंक यू सर, थैंक यू बेटा। माशाल्लाह सब ने मिल के जो है ना बहुत काम को अच्छा तरीके से लेके गए। आपने भी माशाल्लाह बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई, आप दिखाते भी रहे। आज आपने कुछ ज़्यादा ही, मैं तो रिसेप्शन पे था, यही चीज़ें मेन चीज़ें एडजस्ट कराना लोगों को, जो है सेटिंग करना, ये सबसे मेन चीज़ है। टफ टाइम था वैसे। आप लोगों ने परफॉर्मेंस दिखाई, आपने और आपके बैक पे जो आपकी पूरी टीम थी, आई अप्रिशिएट, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है आप लोगों की। कम अज़ कम हमारे पास आज का जो गेस्ट था वो तकरीबन 3000 प्लस इस तरह था। यस यस, तो बहुत ज़्यादा टफ डे था आज हमारे लिए, लेकिन माशाल्लाह से सब ने मिल के बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई और हम इस चीज़ को अप्रिशिएट करते हैं। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। जवाद साहब भी अपना व्यू दे रहे थे, इनका अपना ओपिनियन था। और सेलिब्रेशन डे ईद का तो होता ही इतना बिजी है कि जस्ट लाइक मेला की तरह क्राउड होता है, हज़ारों के हिसाब से लोगों की वेटिंग थी। और पाएक आप हमारे साथ आते हैं हमेशा की तरह ईद पे, बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारी टीम का हिस्सा है, हमेशा वेलकम करते हैं आप सबको भी। और मिस्टर जवाद, तो यू आर सो स्मार्ट बॉय, दिस वन ऑफ द स्मार्ट मैनेजर, आई लाइक यू सो मच पर्सनली, थैंक यू सर। और इंशाल्लाह ताला साथ हैं एंड बहुत अच्छा रहा आज का दिन। एक्सपेक्ट करते हैं कि कल और परसों के 2 दिन ईद के बहुत अच्छे गुजरे इंशाल्लाह ताला। थैंक यू बेटा, थैंक यू सो मच। ईद सेलिब्रेशन। और अभी जवाद साहब से मैंने आपका ओपिनियन लिया, कुर्बान साहब हैं माशाल्लाह बेटा, अभी तो तकरीबन ऑलमोस्ट हमारी क्लोजिंग हो रही है, आप देख सकते हैं। और सेलिब्रेशन इज़ ओवर, बच्चे भी जा रहे हैं, सब जा रहे हैं आहिस्ते आहिस्ते। कल मुलाकात होगी विद न्यू बिगनिंग एंड नई शुरुआत के साथ। हैप्पी सेलिब्रेशन, एंजॉय गाइस, थैंक यू, बाय बाय।